मेरा दोस्त सैमसंग के फ़ोन से किसी लड़की की फ़ोटो खींचता हुआ पकड़ा गया और फिर उसका बम बनाया गया। तो आपको बताता हूँ आप कैसे बच सकते हो। तो सबसे पहले हम मोड्स एंड रूटीन्स पे जाएंगे, जहाँ नया रूटीन सेट करें। कंडीशन होगी इफ़ ऐप ओपन करने पे, जो कि होगी कैमरा, तो एक्टिवेट हो जाएगा, जो कि देन में आएगा डू नॉट डिस्टर्ब। इससे क्या होगा कि कैमरा ओपन करने में DND स्टार्ट हो जाएगा और साइलेंट हो जाएगा फ़ोन। तो आज तो मैंने आपको बचा दिया है मार खाने से और आपका बम बनने से। तो सब्सक्राइब करें।